हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। अभी अभी रेलवे के वेबसाइट पर एक नया नोटिस जारी हुआ है। ये देख लीजिए, 19/7/2022 को अभी मैं रेलवे भर्ती बोर्ड रांची का वेबसाइट खोल चुका हूं और इसमें 19/7/2022 को 2 अपडेट जारी किया है रेलवे ने, और जिसमें कि पहला है नोटिस फॉर कैंडिडेट्स शॉर्ट लिस्टेड फॉर कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट। ये टाइपिंग से रिलेटेड नोटिस है। और दूसरा है लिंक फॉर कैंडिडेट्स टू एक्सरसाइज देयर चॉइस ऑफ लैंग्वेज इन कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट। ये लैंग्वेज से रिलेटेड है, आप किस लैंग्वेज में टाइपिंग देना चाहते हैं, हिंदी या इंग्लिश। आप इस लिंक को टच करके आप इसमें रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालकर अपना लैंग्वेज चूज कर सकते हैं, हिंदी या इंग्लिश, जिसमें आपकी सुविधा हो। मेरे हिसाब से तो इंग्लिश में ही ज़्यादा सुविधा होगी। और नोटिस जो है इसको देखते हैं क्या है नोटिस में। इसको डाउनलोड करता हूँ और देखते हैं क्या है रेलवे का नया नोटिस। इसमें देख पा रहे हैं कि दिया है नोटिस फॉर कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड फॉर कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट। वहीं टाइपिंग से रिलेटेड ही कुछ अपडेट्स है। इसमें बताया है कि 12 जून से 17 जून को जो CBT 2 का एग्ज़ाम हुआ था उसका रिज़ल्ट जारी कर दिया गया है। 18 को जारी हो गया रिज़ल्ट, और इसका जो टाइपिंग टेस्ट है वो 12 अगस्त से शुरू होने वाला है। और वहीं लिंक से रिलेटेड इसमें बताया गया है कि लिंक जो है 25 जुलाई 2022 तक 6 बजे शाम तक लिंक ओपन रहेगा। इसके बाद लिंक बंद कर दिया जाएगा। इसी बीच आप लोग अपना उस लिंक पर जाकर आप लोग लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं, टाइपिंग का लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद। और जो भी फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि मैं लेटेस्ट नोटिस को आप लोगों को भी प्रोवाइड करा सकूं।